दोस्तों, मैं हूँ गुड्डू मंकी। ये पूरी स्टोरी में सिर्फ मैं ही मंकी हूँ। चलो एडवेंचर शुरू करें। ये है गुड्डू मंकी, जंगल का सबसे क्यूट और लेजी बंदर। आज गुड्डू को जोर की भूख लगी है, पर केला कहाँ है। लगता है आज किस्मत गुड्डू के साथ है। गुड्डू मंकी समझ गया, सिर्फ इंतजार से नहीं, मेहनत से ही मिलेगा। मेहनत मुश्किल होती है, पर गुड्डू मंकी हार नहीं मानता। मेहनत रंग लाई, गुड्डू मंकी जीत गया। सीख सिंपल है, जो मेहनत करता है वही खुश रहता है।